अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के साथ 3 अलग-अलग ड्रिंक शेयर करूँगी। बहुत ही मज़े की मशरूबात शरबत है गोंद कतीरे की। तो गोंद कतीरे का जो सबसे ज़्यादा बेनिफिट्स ये होता है कि आपकी हड्डियों में जो डेंसिटी होती है, जिसको हम कहते हैं कि हड्डियों में मेख ख़त्म हो गई है, हड्डियों में मेख बन नहीं रही है, तो ये उसको बनाता है। गर्मियों में अगर हम इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसके इस्तेमाल से हम लोग हीट स्ट्रोक से बच सकते हैं। जो हमारे जिस्म में गर्मी की तासीर होती है, तो हमारे जिस्म में गर्मी की तासीर बनती है, उसको हम गोंद कतीरे से ट्रीट कर सकते हैं। हड्डियों के दर्दों के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। बहुत ज़्यादा कमज़ोरी रहती है जिस्म में, चलने फिरने में और थकावट का शिकार रहते हैं हम लोग। और अगर हम वो इंसान या हम में से किसी को भी है तो ये गोंद कतीरे का इस्तेमाल करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हो सकता है। उसका जो लाइफ स्टाइल है वो भी बड़ा एक्टिव हो सकता है। और अगर वो गोंद कतीरे का इस्तेमाल करे तो गोंद कतीरे की मैं 3 अलग-अलग जो ड्रिंक शेयर कर रही हूँ, तो वो बच्चे, बड़े, जवान, बूढ़े सब इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें ऐज का कोई भी प्रॉब्लम नहीं है कि किसी भी ऐज का बंदा इसको इस्तेमाल कर सकता है। और टीनेजर बच्चियाँ जो हैं ख़ास तौर पर, और हम जो लेडीज़ हैं, ख़वातीन हैं, जो हमारे स्किन के प्रॉब्लम है उसको भी ये दूर कर सकता है। तो सिंपल सा ये तरीका मैंने यहाँ पर किया है। और वाटरमेलन लेके उसमें गोंद कतीरा, और जो सिंपल सा तरीका है वीडियो में दिखाया गया है, इसी तरह से आप लोगों ने मशरूब बनाना है, ड्रिंक बनानी है, शरबत बनानी है, और इसी तरीके से हम लोगों ने पिलाना है। क्योंकि बच्चों को गोंद कतीरा या कोई भी फ्रूट या कोई भी ड्रिंक पिलाना, जैसे वो मिल्क शेक हो गया या फ्रूट्स का कोई ड्रिंक हो गया, तो वो बहुत बड़ा टास्क है। ख़ास तौर पे मेरे लिए तो है, तो मैं समझती हूँ सारी ख़वातीन के लिए तो ये उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और ये मेरी पहली ड्रिंक तैयार हो गई। अब ज़्यादा ये जो ड्रिंक बनाऊँगी तो बच्चे ज़्यादा तो नहीं पिएँगे, ना मैं और हस्बैंड भी पिएँगे। तो बच्चे देखें घूमने फिरने के लिए बाहर निकलते हैं, खेलने के लिए निकलते हैं, स्कूल जाते हैं, यूनिवर्सिटीज़ लड़कियाँ जाती हैं, लड़के जाते हैं, और हमारे जो मर्द हज़रात हैं वो भी जाते हैं बाहर काम-काज के सिलसिले में। और आजकल कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, तो ये उससे हमें बचाव भी कर सकता है। और मेरे हिसाब से जो है ना, मैं जब भी इसको इस्तेमाल करती हूँ तो मैं खाने-पीने में बड़ी चोर हूँ, और मैं बस खिलाती रहती हूँ, लेकिन खाना अपना ख़्याल खुद नहीं रख सकती। तो ये मेरे साथ होता है बहुत ज़्यादा। तो मैंने सोचा कि मैं भी अभी इसका इस्तेमाल करूँ, क्योंकि गर्मी भी है और दूसरा मैं एक्टिव फ़ील करूँ। और जब भी मैं ये ड्रिंक बना के पीती हूँ तो फिर मुझे उसी दिन मेरा पूरा जो है ना बड़ा एक्टिव फ़ील होता है, वरना मैं बिल्कुल लेज़ी सुस्त हो जाती हूँ। तो इसका इस्तेमाल हम पानी के साथ भी कर सकते हैं, दूध के साथ भी कर सकते हैं। मैं तो क्या करती हूँ, सुबह उठकर सिंपल सा पानी लेकर और गोंद कतीरे के 2 चम्मच मिला के उसमें पी लेती हूँ। गोंद कतीरे का जो सिंपल सा तरीका है, मैंने वाटरमेलन का और यहाँ पर मैंने खरबूजे का ड्रिंक भी बनाया है। ये भी बिल्कुल ईज़ी तरीका है। उसके अंदर मैंने ऐड की है बस बर्फ़ ऐड की है, सिंपल से थोड़ी-सी शुगर ऐड की है, और थोड़ा-सा गोंद कतीरा जो है वो 2 चम्मच ऐड करके दूध मिला के उसको और ब्लेंड करके मैंने ये शेक बना लिया था ड्रिंक। और दूसरा जो है, ये भी मैं मिल्क शेक बना रही हूँ, तो गोंद कतीरा डाला है, रूह अफ़ज़ा डाला है, दूध डाला है, और इसके अंदर बेसल सीड्स डाले हैं। तो ये हमारी जो है ना ड्रिंक तीसरी तैयार हो गई। तो तीनों ड्रिंक तैयार हो गई हैं हमारी, और पिएँ मज़े से और अपनी हड्डियों को दर्दों को ख़त्म करें और गर्मी की तासीर को